देश में खांसी की दवा के साइड इफेक्ट के बढ़ते मामलों पर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने गंभीरता दिखाई है। मासूम बच्चों से जुड़ी संवेदनशील प्रकरण में सीएम ने चिकित्सा विभाग के आला अधिकारियों की बैठक बुलाई, साथ ही केस टू केस जानकारी भी ली है। इस दौरान सामने आया कि भरतपुर और सीकर में जिन 2 बच्चों की मौत हुई है उन्हें डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड सिरप नहीं लिखी गई। ऐसे में इन प्रकरणों की विस्तृत जांच करने और लापरवाही सामने आने पर सख्त एक्शन के निर्देश दिए गए। साथ ही प्रकरण की गंभीरता को देखते हुए जागरूकता के लिए एडवाइजरी जारी करने के भी निर्देश है। देखिए ये रिपोर्ट। प्रदेश में संचालित निशुल्क दवा योजना के तहत वितरित खांसी की सिरप की गुणवत्ता की शिकायत के प्रकरण को लेकर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा काफी गंभीर हैं। कई जिलों से दवा के साइड इफेक्ट की सूचनाओं पर सीएम ने प्रसंज्ञान लिया और चिकित्सा विभाग के आला अधिकारियों को बुलाकर एक केस के बारे में रिपोर्ट ली। इस दौरान सामने आया कि भरतपुर और सीकर जिले में जिन 2 बच्चों की मौत की बात सामने आई है उन्हें खांसी की दवा डेक्स्ट्रोमेथोर्फन नहीं लिखी गई थी। एक चिकित्सक फार्मासिस्ट पर कार्रवाई। सीकर में हाथीदेव पीएचसी में बच्चों को खांसी की प्रतिबंधित दवा लिखने पर एक्शन। चिकित्सा मंत्री गजेंद्र सिंह खिवसर के निर्देशों पर निदेशक पीएच डॉक्टर रवि प्रकाश शर्मा ने शुरू की कार्रवाई। डेक्स्ट्रोमेथोर्फन HBr सिरप 4 से कम उम्र के बच्चों को नहीं दी जाती। बावजूद इसके अजीतगढ़ ब्लॉक की हाथीदेव पीएचसी पर दवा लिखी गई। चिकित्सक डॉक्टर पलक और फार्मासिस्ट पप्पू सोनी को निलंबित करने की कार्रवाई जारी। चिकित्सा विभाग के आला अधिकारियों ने केस टू केस जारी की रिपोर्ट। भरतपुर के कलसाड़ा निवासी 30 साल के मोनू जोशी की बिगड़ी थी तबियत। 25 सितंबर 2025 को खांसी जुकाम बुखार होने पर लाए थे कलसाड़ा CHC। चिकित्सक ने उन्हें दवाओं के साथ लिखी थी डेक्स्ट्रोमेथोर्फन HBr सिरप। मोनू जोशी ने 3 साल के बेटे गगन को जुकाम और निमोनिया होने पर दे दी ये दवा। गगन की तबीयत ज्यादा खराब होने पर चिकित्सक डॉक्टर अशोक जैन के पास महुआ लेकर गए। डॉक्टर अशोक जैन ने मरीज को जेकेलॉन किया रेफर। 25 सितंबर की दोपहर में गगन को जेकेलॉन हॉस्पिटल में कराया भर्ती। मरीज की स्थिति में सुधार होने पर 27 सितंबर को किया डिस्चार्ज। भरतपुर में 3 भाई बहनों में से एक की मौत को लेकर विभाग की रिपोर्ट में खुलासा। 18 सितंबर को नहनी उम्र 50 साल मल्हा उपकेंद्र पर दिखाने आई थी, जिसे उपकेंद्र स्तर की PCM दवाई दी गई थी। बच्चे सम्राट की मौत होना खबर में प्रकाशित हुआ। वो पहले से निमोनिया से ग्रसित था। उसे भरतपुर से जयपुर रेफर किया गया था। सम्राट की मौत 22 सितंबर को हुई। सीकर के खोरी गांव के नित्यांश को 7 जुलाई को बुखार जुकाम की हुई थी शिकायत। नित्यांश को झुंझुनू की चिराना CHC में दिखाया था। मरीज की पर्ची में सिर्फ डेक्स्ट्रोमेथोर्फन नहीं लिखी गई थी। 28 सितंबर की रात को बच्चे को हल्की खांसी की शिकायत हुई थी। घर में रखी डेक्स्ट्रोमेथोर्फन 5 ml कप सिरप मां ने बच्चे को दी थी। 29 सितंबर को रात 2 बजे बच्चे ने पानी पिया और सो गया। सुबह बच्चा बेसुध मिला। परिजन बच्चे को राजकीय श्री कल्याण अस्पताल लेकर गए, जहां चिकित्सक ने बच्चे को मृत घोषित कर दिया। दोनों ही बच्चों की मौत के मामले में चिकित्सक द्वारा डेक्स्ट्रोमेथोर्फन दवा नहीं लिखी गई। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने प्रकरण में आवश्यक कार्यवाही के साथ ही प्रिस्क्रिप्शन लिखने में प्रोटोकॉल का पालन करने, रोगियों को प्रिस्क्रिप्शन से ही दवा उपलब्ध कराने, रोगियों द्वारा बिना चिकित्सक के परामर्श की दवा नहीं लेने के संबंध में एडवाइजरी जारी की है। प्रदेश भर के चिकित्सक, फार्मासिस्ट, ANM, आशा, CHO और आमजन की जिम्मेदारी तय करते हुए एडवाइजरी जारी की गई है। चिकित्सा विभाग ने जारी की एडवाइजरी। प्रदेश भर के चिकित्सक, फार्मासिस्ट, ANM, आशा, CHO और आमजन की जिम्मेदारी तय करते हुए चिकित्सा विभाग ने जारी की एडवाइजरी। निदेशक जन स्वास्थ्य डॉक्टर रवि प्रकाश शर्मा की तरफ से जारी की गई एडवाइजरी। चिकित्सकों को सलाह दी गई है कि बाल रोगियों में रखा जाए विशेष ध्यान। खांसी के लिए डेक्स्ट्रोमेथोर्फन युक्त सिरप का प्रयोग यथासंभव नहीं करें। 4 साल से कम आयु के बच्चों में ये दवा नहीं दें। बच्चों में खांसी के कारण की पहचान कर उसका उपयुक्त उपचार करें। खांसी की सिरप देते वक्त परिजनों को दुष्प्रभाव की जानकारी दें। अगर किसी बच्चे में डेक्स्ट्रोमेथोर्फन के दुष्प्रभाव की जानकारी प्राप्त होती है तो तुरंत जिला अधिकारी के माध्यम से निदेशालय को अवगत करवाएं। एडवाइजरी में फार्मासिस्ट को सलाह दी गई कि वे दवा वितरण में सावधानी रखें। बिना चिकित्सकीय पर्ची के खांसी की सिरप का वितरण नहीं करें। बच्चों को ये दवा केवल पंजीकृत चिकित्सक की सलाह पर ही दें। दवा की खुराक से अधिक मात्रा बच्चे को नहीं दें। अगर बच्चे में सांस लेने में कठिनाई, सुस्ती या बेहोशी, उल्टी या दौरे जैसे लक्षण दिखें तो तुरंत नजदीकी अस्पताल या 104-108 पर संपर्क करें।
किसी भी प्रकार की समस्या होने पर CMHO कंट्रोल रूम नंबर, निदेशालय की कंट्रोल रूम नंबर 0141-222-5624 पर संपर्क कर सकते हैं। चिकित्सा विभाग की ओर से जारी एडवाइजरी में फील्ड में तैनात ANM, आशा, CHO को घर घर सर्वे करने के निर्देश दिए। अगर किसी बच्चे में सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार के लक्षण मिले तो तुरंत चिकित्सक से सलाह लेने के लिए परिजनों को आग्रह किया जाए। सेक्टर प्रभारी को तुरंत सूचित करें। राजस्थान में खांसी की दवा के बढ़ते साइड इफेक्ट के मामलों को लेकर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा अत्यंत गंभीर है। प्रदेश भर में सामने आए मामलों को लेकर मुख्यमंत्री ने आज चिकित्सा विभाग के आला अधिकारियों की बैठक बुलाई और केस टू केस जानकारी ली। इस दौरान सामने आया कि अधिकांश मामलों में बगैर चिकित्सकीय परामर्श के बच्चों को दवा पिलाई गई, जिसके चलते उनकी तबीयत बिगड़ी। हालांकि इस पूरे मामले में संवेदनशीलता दिखाते हुए CM ने निर्देश दिए कि पूरे प्रकरण की केस टू केस जांच की जाए, साथ ही इस पूरे प्रकरण को लेकर के एक विस्तृत एडवाइजरी भी जारी की जाए ताकि लोग भी जागरूक रहें। कैमरा पर्सन घनश्याम के साथ विकास शर्मा, फर्स्ट न्यूज़, जयपुर।